भी मैं प्लान लेके चल रहा हो ही नहीं रहा है। गंगा नदी आ गई यहाँ हम सीढ़ी से जा रहे हैं यहाँ का रेस्टोरेंट चेक करने। फर्स्ट टाइम एक्चुअली आई एम वॉचिंग दिस मैग्निफिसेंट व्यू ऑफ तारागढ़ इन रेन। आप यहाँ ऐसी बरसात देखे पहले? नहीं। पूरा पानी देखो नीचे दिख रहा है, ये देखो। जब मैं इस बार टूर पर निकला हूँ काफी दिन बाद, यहाँ निकल आया टूर, अजमेर का प्लान बनाया। पता नहीं क्या इस बार हो रहा है कि जो भी मैं प्लान लेके चल रहा हो ही नहीं रहा है। दिल्ली में पैर लेके चला था 2 दिन रुकूंगा, लेकिन पैर की चोट की वजह से रुकना पड़ गया। फिर यहाँ अजमेर आया था, सोचा था कि यहाँ कोई दिक्कत नहीं होगी। वैसे रेनी सीजन में हर जगह अवॉइड करना चाहिए, लेकिन मैं सोचा था अजमेर में बरसात नहीं होती है तो यहाँ भैया आ सकता है इंसान, इसलिए मैंने प्लान बना लिया था। लेकिन फिर क्या हुआ, यहाँ भी आ गए तो यहाँ भी बरसात हो रही है। देखो यहाँ का, ये देखो गंगा नदी आ गई है यहाँ। ये देखो थोड़ा सा बरसात से यहाँ पानी भर जाता है। कितनी देर से बरसात हो रही है, ये देखो इससे तेज। ये देखो यहाँ बरसात हो रही, कमरे से तो पता नहीं चल रहा, लेकिन यहाँ बाहर आया, भाई ने फ़ोन किया मुझको, बताया देखो यह बरसात हो रही है। देखो क्या बरसात होती तो तारागढ़ जो है ऊपर किला बगल में, वहाँ से पानी लोग बताते हैं जो होता है भर भर के नीचे आने लगता है। यहाँ बरसात अगर तेज़ हो गई तो आधा घंटे के अंदर यहाँ पूरा पानी पानी हो जाता है। ये देखो गंगा जी बह रही है, गंगा जी बह रही देख लो यहाँ। ये देखो थोड़ा बाहर भी आ रहे हैं। अब पानी बहुत तेज बरस रहा है। कैमरा में गोप्रो बाहर लेके आया ना, पता चला बहुत तेज बरस रहा है। इसने भी मेरे को थोड़ा रुकावट पैदा कर दिया। मेरा ऑल ऑफ सडन प्लान जो है चेंज होना पड़ रहा बार बार। इस बार फिर प्लान स्क्रू कर दिया है बरसात ने। अभी मुझे बाहर जाना था, सोनी जी नसैया। ये देखो बरसात रुक गई, कहीं भी जाने लायक नहीं था। बस ट्रैवलिंग करते समय बहुत चीज़ों को ध्यान देखना पड़ता है, लेकिन मेरा जहाँ तक मानना है, मैं अपने एक्सपीरियंस से जो देखा हूँ कि जो भी आप लेके चलोगे वैसे होने वाली चीज़ें हैं ही नहीं। जनरली आप यू हैव टू फेस द अननोन। द अननोन कुड बी एनीथिंग, इट कुड बी अ फियर, इट कुड बी सर्कमस्टेंसेस, इट कुड बी द सीजन, इट कुड बी द रेनिंग, एनीथिंग। बरसात हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, जिससे आपको कहीं ना कहीं रुकावट हो सकती है। आपका पूरा का पूरा इम्पैक्ट उससे पड़ जाएगा। तो जैसा सोच के मैं यहाँ चला तो वैसा हुआ नहीं। अभी मैं बाहर जाने का सोच रहा था, 3-4 जगह और जाना था, लेकिन ये देखो बरसात गंगा जी की तरह यहाँ बह रही है। लेकिन लोग बता रहे हैं कि बरसात होगी, लेकिन 5 मिनट में ये खाली हो जाता है, पूरा का पूरा साफ़ हो जाता है। लेकिन अभी फ़िलहाल मेरा हिम्मत नहीं कि मैं बाहर पैर रखूँ, क्योंकि बरसात बहुत तेज़ हो रही है। पता नहीं क्या हो रहा है इस बार। मैंने तो प्लान अच्छा लेके चला था कि मैंने बहुत दिन से कहीं गया भी नहीं था। मैं सोचा था कि भाई इधर इस एरिया में आ जाएं, राजस्थान में अजमेर जयपुर ये सब एरिया थोड़ा सा घूम लेते, कोई दिक्कत नहीं है। इस सीज़न में मुझे मालूम भी था रेनी सीज़न, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, बरसात होती नहीं इस एरिया में। पहले से भी लोग देते थे, कहते थे, मैं बात भी किया तो वो लोगों से कहते यहाँ बरसात ही नहीं होती। उस बेसिस पे मैंने रिजर्वेशन कराया, ये सब किया, सब कुछ किया। तो उसके बाद दिल्ली में मेरा ये देखो ये चोट लगी, 2 दिन रुकना पड़ा। फिर यहाँ भी आज निकलना चाह रहा था, यहाँ बरसात होने लगी, जिसकी वजह से मैं बाहर इसमें निकल नहीं सकता और मेरा टाइम काफ़ी ज़्यादा कंज्यूम हो रहा है। तो मैं यहाँ होटल में बैठा नहीं आया हूँ, एक्सप्लोर करने आया हूँ। लेकिन ऐसी ऐसी चीज़ें अगर होती रहेंगी, रुकावट बाधा ऑब्स्टिकल्स होते रहेंगे, तो फिर बड़ी दिक्कत होगी। लेकिन यही कॉमन चीज़ भी है, ट्रैवलिंग का पार्ट है। ट्रैवल ऑब्स्टिकल इज़ द पार्ट ऑफ ट्रैवलिंग। वो जहाँ आप चलोगे, जो चीज़ लेकर वो आपको मिलने वाला नहीं है, ज़रूरी नहीं है ऐसा हो। ये देखो भैया जा रहे हैं इसी में। मुझे मालूम नहीं था, फर्स्ट टाइम एक्चुअली आई एम विटनेसिंग दिस काइंड ऑफ रेन इन अजमेर। ज़िंदगी में पहली बार मैं अजमेर में हूँ इस टाइम पर, जहाँ इतनी ज़्यादा मैं बरसात देख रहा हूँ। यहाँ से बरसात नहीं देखा कभी भी, पूरा पानी भर भर के बाहर आ रहा है। जो मैं देख के आया हूँ ना, देखने के बाद मेरा दिमाग एकदम उड़ गया भाई, बता नहीं सकता। इतनी जबरदस्त बरसात, सड़क पे ऐसी बरसात कि मैंने कभी देखा नहीं। हाँ दिल्ली में होती ही बरसात, लेकिन अजमेर में बरसात ही नहीं देखा मैंने। तो बरसात देखना, फिर उसके बाद ऐसी बरसात जहाँ गंगा नदी जैसा पानी बह रहा सड़क पर। मेरी हिम्मत जवाब देती, मैं बाहर इस समय नहीं जा सकता। लेकिन एक बात मैं कहना चाहता हूँ, मेरा प्लान जो है इस बरसात ने काफ़ी ज़्यादा स्क्रू कर दिया है। अब हमको काफ़ी जल्दी कोशिश करनी होगी चीज़ों को कवर करने की, जहाँ बरसात ख़त्म हो, क्योंकि अच्छी खासी बरसात ने मेरे को रोक दिया है। मैं इस समय बाहर नहीं जा सकता।
फिलहाल हमारा प्लान तो जो चल रहा है वो सही है, लेकिन अभी जब तक बरसात कम नहीं हो जाएगी तो हम लोग बाहर नहीं जा सकते। तो प्लान में चेंजेस यही हुआ है कि जो अभी करना था अब हमको बरसात तक वेट करके ही रुक करना पड़ेगा। उम्मीद नहीं किया था कि बरसात इतनी ज़्यादा होगी, उम्मीद ये नहीं किया था कि बरसात ही होगी, लेकिन इतनी बरसात देख कर तो भाई बता नहीं सकता कितनी ज़्यादा बरसात होगी यहाँ। हम लोग जा रहे हैं यहाँ की रूफ एक्सेस करने, जो ये होटल है होटल मित्तल का। कोशिश करेंगे वहाँ से थोड़ा व्यू देखने की, कहाँ की चीज़ें दिख रही हैं। मैंने उम्मीद किया था कि नहीं, जो होटल का जो लिफ्ट है उसी से हम एकदम रूफ एक्सेस पे आ जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। ये आखिरी इसका जो लिफ्ट का जो है वो 4th फ्लोर का है, उसके ऊपर आपको इस सीढ़ी से चलना पड़ेगा। यहाँ हम सीढ़ी से जा रहे हैं यहाँ का रेस्टोरेंट चेक करने और रूफ एक्सेस देखने, अगर रूफ है तो। भाई छत है यहाँ, छत है होटल की। जैसे हम देख सकते हो हम नगड़ा के चलने में बड़ी दिक्कत हो रही है। अब ये हम ऊपर आ चुके हैं, होटल मित्तल का ये ऊपर का रेस्टोरेंट है। यहाँ बरसात हो रही है और यहाँ से व्यू, भाई क्या व्यू है। सामने तारागढ़ देखो बरसात में, वाह। फर्स्ट टाइम इन अजमेर, फर्स्ट टाइम इन रेन एंड फर्स्ट टाइम एक्चुअली आई एम वॉचिंग दिस मैग्निफिसेंट व्यू ऑफ तारागढ़ इन रेन। वाह, यहाँ से कितना खूबसूरत लग रहा है यार। अब बरसात बाहर से जैसे आप देख रहे होगे कैमरे में ना, बहुत हल्की लग रही होगी, लेकिन बहुत बम्पर बरसात हो रही है। हल्की फुल्की नहीं, ज़बरदस्त। ये देखो यहाँ से पानी भी गिर रहा है। तो हमारा ये प्लान है यार, बरसात ने इस समय थोड़ा चौपट कर दिया। हमको जाना था बाहर, हम जब बाहर जा नहीं पा रहे हैं, लेकिन यहाँ से भी बरसात का आनंद लेना भी एक एक्सपीरियंस ही है। एक एज अ ट्रैवलर एक्सप्लोरर यू शुड enjoy every bit moment of your journey, your traveling experience, whatever it gives to you। तो इस समय हम चेरिश कर रहे हैं यहाँ की रेन। आप देख सकते हैं सामने वहाँ वो जो देख रहा है वो लाल वो गुम्बद है, वो हमें लगा कोई दरगाह है, ऑरेंज रंग की गुम्बद है, वो मुझको मालूम नहीं है। उसके ऊपर भी कोई है हरे रंग का, तो हमको मालूम नहीं, हम किसी को बुला के पूछेंगे यहाँ। और ये बरसात आपका व्यू देख लो छत से व्यू तारागढ़ का बहुत बेहतरीन आ रहा है। जिस होटल में हम ठहरे हैं, होटल मित्तल, वहीं ये काम करते हैं भाई। इनका नाम, आपका नाम? गोपाल। ये बताओ आप, वो सामने वो जो देख रही है पीली रंग की दरगाह टाइप का लग रहा है चलकर, वो क्या है? वो किसकी दरगाह है? वो जो पीले रंग की नीचे दिख रही है वो दरगाह नहीं, वो मस्जिद। अच्छा, वो मस्जिद है, देखने में दरगाह जैसा लग रहा है। दरगाह नीचे है। और वो जो ऊपर हरे रंग में है तो ऊपर वो सब मस्जिद है, नीचे है दरगाह। नीचे तो दरगाह है, मैंने सुना एक ऊपर भी दरगाह है। ऊपर वाली वो है। कहाँ? एकदम ऊपर है? नहीं, हाँ, वो ये नीचे से थोड़ा सा ऊपर दिख रहा है। हाँ। वो आज आप, मैं एक चीज़ और भी नोटिस कर रहा हूँ, बरसात तो तेज़ हो रही, हेवी हो रही है। आप देख सकते हैं ये पूरा जैसे बरसात में ना ऐसा लग रहा है कि पूरा क्लाउड वहाँ अपीयर हो चुका है तारागढ़ किला के पास। और ये पूरा जो है पहाड़, ये तो पूरा कवर हो चुका है बरसात में। ऐसा लग रहा है जैसे लगा फॉग है, टोटली फॉग। इतनी हेवी डेंस रेन यहाँ हो रही है कि जैसे आपको लगेगा कि यहाँ पूरा कोहरा छाया हुआ है, लेकिन कोहरा नहीं, ये बरसात है। यूपी में ना बरसात होके इंद्र देवता मेहरबान हुए अजमेर और राजस्थान में। मैं जहाँ भी जा रहा हूँ वहाँ बरसात क्यों हो रही है मुझे समझ नहीं आ रहा है। इंद्र देवता थोड़ा कृपा करो, मेरे प्लान को चौपट मत करो। हम यहीं वीडियो बना रहे थे तो साथ में हमको पीछे से 2 लोग निहार रहे थे, हमको समझ नहीं आया। फिर इन्होंने पूछा क्या वीडियो बना रहे हो क्या? मैंने कहा हाँ। तो इन लोग गुजरात से आए हैं, पता नहीं कौन सी जगह बता रहे, मैं प्रोनाउंस नहीं कर पा रहा हूँ। बताइए आपका नाम पहले। इस्माइल साहब हैं, और आपका? जिशान। आप लोग कहाँ से आए? अच्छा, एक बात पूछना चाहते हैं इनसे, आप यहाँ ऐसी बरसात देखे पहले? नहीं, पहली बार आए। पहली बार बरसात ही देख रहे हैं? अजमेर की ऐसी बरसात पहली बार है? और आए कितनी बार आ चुके हैं? बहुत बार आए, अनगिनत बार। मुझसे भी बहुत लोग, जैसे मैंने बताया होगा कि पहले मैंने बता चुका है प्रीवियसली कि यहाँ लोग कहते हैं कि जुलाई में बरसात बहुत कम होती है, या कहोगे कि नहीं होती है। इसीलिए आमतौर पर जितने भी टूरिस्ट लोग रहते हैं वो प्लान करते हैं राजस्थान आने की, क्योंकि राजस्थान डेजर्ट एरिया, यहाँ बरसात कम होती है। लेकिन नहीं, यहाँ भी बरसात हो रही है। और मुझे क्या लग रहा है, ये तो यूपी से ज़्यादा यहाँ बरसात हो रही है। देखिए एकदम जिसको कहते हैं बहुत तेज़ बरसात हो, जिसको कहा जाता है, वैसी हो रही है। अभी तो मैं बाहर का आपको नाला दिखाई चुका हूँ, यहाँ से अगर आपको दिख रहा होगा पूरा पानी देखो नीचे दिख रहा है। ये देखो नीचे का पूरा व्यू देख लो, पूरा एकदम जैसे लगा गंगा जी बह रही है यहाँ। लेकिन ये पूरा पानी क्यों ऐसा नीचे आ रहा है ना, क्योंकि स्लोपी वो है, माउंटेन जो है वहाँ से पानी स्लोप होकर नीचे आ रहा है, फिर वहाँ से बहते नीचे जाता है।
मैं नीचे जो क्या होटल के जो ओनर हैं वहाँ जो मैनेजर उनसे बात भी किया तो वो मुझे बता रहे थे कि यहाँ चाहे थोड़ा तेज़ बरसात 15-20 मिनट में हो जाती है ना तो पानी ऊपर से बहते हुए नीचे आने लगता है। ऐसा यहाँ का खेल है। ठीक है, फ़िलहाल हम वेट कर रहे हैं कि बरसात रुके फिर हम निकलें बाहर, थोड़ा एक्सप्लोर करें इस शहर को। ये जगह है 7 वंडर्स पार्क। मैं हूँ मिडिल ऑफ महाराणा प्रताप स्मारक। यहाँ की ब्यूटी बहुत ज़बरदस्त। मेरे में जो रास्ते का नज़ारा है ना कुछ ऐसा ही है। ये जैसे देख सकते हैं यहाँ का चौपाटी। मेरा भाई ब्लॉग वाला है। कैसा लग रहा है इस पर? बहुत बढ़िया भाई। मेजर स्पॉट में एक ही चीज़ है जिसको नाम दिए बिना अजमेर मतलब अधूरा है, वो है अजमेर की दरगाह के बाद अन्ना सागर। जैसे आप देख सकते हैं हम अन्ना सागर के सामने हैं।